today's lecture. And first of all, I hope you can see the screen that I have shared with you, and I hope that I am audible to all of you. So first of all, this is the given problem, and you need to find out the critical path for this problem, right? આવો તમને પ્રોબ્લેમ આપ્યો છે અને તમારે આના માટે ક્રિટિકલ પાથ તમારે ફાઇન્ડ કરવાનો છે રાઈટ સો હિયર જસ્ટ રીડ ધ ડેટા કન્સિડર ધ ફોલોઈંગ ગિવન ડેટા એન્ડ બેઝડ ઓન ધેટ ફાઇન્ડ આઉટ ક્રિટિકલ પાથ ફોર ધ ગિવન પ્રોજેક્ટ યુ આર ગિવન વન ડેટા ઓર ઇન અધર વર્ડ યુ કેન સે અ ટેબલ ઇઝ ગિવન ટુ યુ દેટ ટેબલ ઇઝ કન્ટેનિંગ એક્ટિવિટીઝ ધ રિલેશન્સ એન્ડ ધ duration for each activity, right? Or time, that is in terms of days. Sometimes this time may be given in terms of minutes, sometimes it may be given in terms of weeks, sometimes it may be given in terms of months. So based on the application or different data, you will be given different duration units. So here it is given in terms of days, right? So here you can see that there is no predecessor activity given. Here you can see that there is no predecessor activity relation is given. Why? Because you are given as the name of the activity in terms of this type, right? You are given, for example, first activity, that will be 1 to 2. So that directly shows the relation that after 1 happens, 2 is happening, right? Likewise, for second, it is given as 1, 2, 3. So it is also showing that first 1 happens, then 3 happens. So here, predecessor relationship is not given, but you are given the name of activity differently. So you can develop the network, right? That you need to use this activity list to develop the network, right? After developing the network, you will be using this duration to calculate earliest starting time first, and then you will be getting earliest finish time from this starting time. You add the duration and you will be getting latest finish time, and from that you will be getting latest starting time by subtracting the duration, right? So these four types of time estimates you will be getting, and you will be also getting the total time for the whole project, right? So first of all, first thing is, what will be the first step here? That we need to develop the network first of all, right? So let us move ahead with that network development task. So I am changing the slide here. I have changed the slide. On the screen you can see the network is described here, but we will be taking it step by step so that you get the idea. First of all, here activity 1 to 2, that you will be indicating as, here 1 to 2 means 1 node to second node, right? Here you can name the activity. The direct name is not given, but 1 to 2, in that way, in that manner it is given. So here this is one first event or first node, and this is second event. So that is activity 1 to 2, right? And that duration or time is given as 6 days. So you will be writing here 6, right? After that, one more activity is given, that is 1 to 3. For 1 to 3, you need to take out same one more arrow from same event or same node. Whatever, tumhare ye ek hi node mein se dusra aur ek arrow nikalna padega jo 1 2 3 activity ko denote karega, right? So that is activity 1 2 3. And what is the duration? The time is given as 9 days ka time diya hua hai, to ye hum yahan pe likh denge, right? After that, after that move to next, that is 2 to 4. Now it is given as 2 to 4. So jo do number ka node hai wahan se hum ek arrow nikalenge jo 4 tak le jayega. Here you can see, right? And what is the duration? 3 days. So 3 days yahan pe likh diya duration. After that, 3 to 4, yahan pe dekho, four number ka jo event hai wahan pe do activity merge ho rahi hai. Yahan pe dekho, ye 3 number hai, 3 to 4, right? In this manner you can show. और उसका ड्यूरेशन 4 दिन है. यहाँ पे एक चीज ध्यान में रखनी है, अगर आप नेटवर्क जो है वो पेंसिल से ड्रॉ करोगे तो अच्छा रहेगा, क्योंकि यहाँ पे कभी कभी एरो की जो लेंथ है वो लॉजिकल सीक्वेंस के लिए हमें चेंज करनी पड़ती है,
the length of the arrow may be required to change to adjust the logical sequence, right? So it is better that you use pencil to develop the network, right? After that, let us move to next, that is 3 to 5. Now it is given as 3 to 5. So from the same node, that is node number 3, event number 3, we need to get one more arrow outside, that is 3 to 5. So it is here given as 3 to 5. Duration kya diya hua hai? That is 8 days. Now after that, we are given next activity as 2 to 6. Do number kahan pe? Ye raha dusra event. 2 to 6. So that is another node, 2 to 6. This is our 6. The duration is 12 days. After that, 4 to 6, again ये 6 पे और एक activity converge हो रही है, ये 4 number का event है, 4 to 6, duration है 7 दिन, जो लिख दिया, and last is 5 to 6, तो 5 number का जो node है, वहां से और एक निकालेंगे, 5 to 6, and duration 8 दिन, तो यहां पे starting node जो था, starting activity, that was node number 1, और यहां से start होता है, left hand side से, और राइट हैंड साइड जाते हुए एंड कहां पे होता है नोड नंबर 6 और इवेंट नंबर 6 पे पूरा एंड हो जाता है. तो ये हमने पूरा नेटवर्क जो है वो डेवलप कर दिया है, राइट? वी हैव डेवलप्ड द नेटवर्क. नाउ नेक्स्ट स्टेप वुड बी अबाउट एस्टीमेशन ऑफ टाइम, राइट? यहां पे एक चीज ऑफ अब ऑब्जर्व कर सकते हैं कि वी हैव नॉट यूज्ड एनी डमी एक्टिविटी. अभी तक कोई डमी एक्टिविटी का यूज करने की जरूरत हमें पड़ी नहीं है, राइट? So that is this simple network. Now next step would be to calculate which time, that is earliest ka E, starting ka S, or time ka T. Earliest starting time, that we need to calculate first, right? So to calculate that, here it is again, the network is given here for your reference. Then this activity and duration are already given in your data. यहाँ पे जो एक्टिविटी और ड्यूरेशन दिया हुआ है वो आपके टेबल में दिया हुआ है, राइट? नाउ टू कैलकुलेट अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम व्हाट वी विल बी डूइंग इज, यहाँ पे हमें आइडेंटिफाई करना है कि कौन सी एक्टिविटी जो है वो स्टार्टिंग एक्टिविटी है, कौन सी एक्टिविटी जो है वो इनिशियल एक्टिविटी है. मतलब जो भी एक्टिविटी स्टार्टिंग या इनिशियल एक्टिविटी होगी उनका अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम जो है वो कितना रहेगा, जीरो रहेगा, क्योंकि किसी भी चीज को आप स्टार्ट कर रहे हैं पहले, राइट? यू आर जस्ट स्टार्टिंग समथिंग. तो कोई भी चीज जीरो से ही स्टार्ट होगी, राइट? तो यहां पे जो भी इनिशियल एक्टिविटी होगी तो स्टार्टिंग टाइम वहां पे जीरो रहेगा. तो यहां पे आइडेंटिफाई करते हैं इनिशियल एक्टिविटी कौन कौन सी है. तो पहली एक्टिविटी जो है 1 से 2, जो भी नोड नंबर 1 में से निकलेगी जो एक्टिविटी, वो एक्टिविटी होगी इनिशियल एक्टिविटी. यू कैन सी हियर दिस 1 to 2, दैट इज इनिशियल एक्टिविटी, राइट? सो फॉर दैट द अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम वुड बी 0, राइट? क्योंकि वो स्टार्टिंग एक्टिविटी है, 0 से स्टार्ट होगी. स्टार्टिंग टाइम दिया पूछा हुआ है, ड्यूरेशन नहीं पूछा हुआ है. स्टार्टिंग टाइम कितने बजे कब तक स्टार्ट होगी वो पूछा हुआ है, तो 0 टाइम से स्टार्ट होगी. उसके बाद नेक्स्ट एक्टिविटी जो है वो है 1 to 3. तो यहाँ पे देख सकते हैं 1 to 3, इट इज अगेन कमिंग आउट फ्रॉम द स्टार्टिंग नोड. लेट मी राइट हियर, दिस इज अवर स्टार्टिंग नोड नंबर 1 एंड दिस 6 1, दैट इज अवर 6 इज एंडिंग नोड, राइट? सो यहाँ पे 1 to 3, दैट इज अगेन स्टार्टिंग एक्टिविटी, राइट? सो हियर ऑल्सो एस्टिमेटेड स्टार्टिंग टाइम विल बी हाउ मच, इट विल बी 0 ओनली, राइट? सो for these two starting time, two starting activities, 1 to 2 as well as 1 to 3, your estimated starting time would be 0. Now let us move to next activity, that is activity 2 to 4. ये कौन सी activity है? 2 to 4. तो देखते हैं यहाँ पे 2 ये रहा, 2 to 4, right? अब ये 2 to 4 का starting time find करना है, मतलब दो number जो इवेंट है वो कब शुरू होगी. मतलब 2 to 4 एक्टिविटी का स्टार्टिंग टाइम फाइंड करने के लिए हमें देखना पड़ेगा कि एक्टिविटी 2 to 4 के पहले कौन सी एक्टिविटी है. तो उसके पहले जो एक्टिविटी है वो है ये रहा, देखो ये दिस इज 2 to 4, और उसके पहले जो एक्टिविटी है वो है 1 to 2. मीन्स
it is compulsory that first 1 to 2 activity should be completed, must be completed. After that only 2 to 4 activity will be started. तो उसकी वजह से 1 to 2 activity का जो duration है, 1 to 2 activity का duration कौन सा है? 6 days. तो वो 6 days जो है वो हमारा earliest starting time हो जाएगा 2 to 4 activity के लिए. यहाँ पे देखो 6 days जो है वो earliest starting time हो जाएगा. क्यों? क्योंकि 2 to 4 के पहले की activity कौन सी है? 1 to 2 है. इसका मतलब 1 to 2 एक्टिविटी अगर कंप्लीट होगी तभी हम 2 to 4 एक्टिविटी स्टार्ट कर सकेंगे, राइट? तो 1 to 2 एक्टिविटी का जो ड्यूरेशन होगा वो 2 to 4 का अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम होगा, राइट? क्योंकि 1 to 2 एक्टिविटी को खत्म होने में 6 दिन लग जाएंगे, तो 6 दिन के बाद ही 2 to 4 स्टार्ट होगा. दैट इज द मीनिंग हियर, राइट? नाउ आफ्टर दैट व्हाट इज द नेक्स्ट एक्टिविटी? दैट इज 3 to 4. तो 3 to 4 कहां पे है? हियर यू कैन सी 3 to 4. तो अभी यहाँ पे 3 to 4 स्टार्ट होने से पहले हमें देखना पड़ेगा कि उसके पहले कौन सी एक्टिविटी है. तो उसके पहले एक्टिविटी है 1 2 3. 3 to 4 के पहले है 1 2 3. तो इसका मतलब पहले 1 2 3 एक्टिविटी को कंप्लीट होना पड़ेगा, उसके बाद ही 3 to 4 स्टार्ट कर सकेंगे, राइट? तो उसकी वजह से 1 to 3 का जो ड्यूरेशन है कितना है? 9 days. 9 days का ड्यूरेशन है. इट इज एक्चुअली 9. I think it is not visible properly. It is 9 and this is 6. So here 1 to 3 ka jo duration hai 9 days, it will be the earliest starting time for activity 3 to 4. Here you can see, right? Yahan pe earliest starting time ka jo column hai wo. Ab next activity dekhte hain, to wo hai 3 to 5. 3 to 5 chahiye hame. To 3 to 5 kahan pe hai? Yahan pe. This is 3 and 3 to 5. तो अगेन 3 to 5 कंप्लीट होने से पहले हमें देखना पड़ेगा कि उसके पहले कौन सी एक्टिविटी है. तो सेम एक्टिविटी है कौन सी? 1 2 3. सेम एक्टिविटी है यहाँ पे, ये ध्यान रखना. 3 to 4 और 3 to 5 के पहले सेम ही एक्टिविटी है, कौन सी? 1 2 3. तो अगेन 3 to 5 खत्म होने से पहले 1 2 3 को खत्म होना पड़ेगा, तभी हम स्टार्ट कर सकेंगे 3 to 5. और 1 to 3 का जो ड्यूरेशन है वो 9 दिन है, 9 days है. तो 9 days जो है वो हमारा 3 to 5 का अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम माना जाएगा, राइट? नाउ लेट अस मूव टू नेक्स्ट एक्टिविटी, दैट इज 2 to 6. हियर इट इज गिवन एज 2 to 6. नाउ फॉर 2 to 6 ये 2 है और ये 6. अब ये एक्टिविटी कंप्लीट होने से पहले और स्टार्ट होने से पहले कौन सी एक्टिविटी कंप्लीट होनी चाहिए? दैट इज 1 to 2 अगेन. सो 1 to 2 का जो ड्यूरेशन है वो है 6 दिन और ये 6 दिन के बाद ही 2 to 6 चालू हो सकेगी. तो 2 to 6 का अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम विल बी 6 days ओनली, राइट? नाउ लेट अस टॉक अबाउट 4 to 6. लेट अस टॉक अबाउट 4 to 6. लेट मी इरेज दिस फर्स्ट बिकॉज इट इज काइंड ऑफ मेसी हियर. टू कैलकुलेट अबाउट दिस 4 to 6 हियर, सबसे पहले देखना है 4 to 6 के पहले कौन कौन सी एक्टिविटी है. तो यहाँ पे देखो ये रहा 4 to 6, बराबर. उसके पहले जो एक्टिविटी है तो आपके पास 2 ऑप्शन है. कौन कौन से? एक ऑप्शन है 1 2 4, राइट? ये पहला ऑप्शन है जिसमें कितना ड्यूरेशन लगेगा? ये 6 दिन प्लस ये 3 दिन, तो 6 + 3 दैट विल बी इक्वल टू 9 days. ये पहला ऑप्शन है, राइट? दूसरा ऑप्शन कौन सा है तो वो देखते हैं. 1 to 3 and 3 to 4. पहला जो था वो 1 to 2 and 2 to 4 था. दूसरा ऑप्शन है 1 to 3 and 3 to 4. तो 1 to 3 का जो ड्यूरेशन है वो 9 है, तो 9 + 3 to 4 का जो है वो 4 है, तो 9 + 4 = 13, राइट? तो यहाँ पे 2 ऑप्शन है. एक में ड्यूरेशन 9 दिन लग रहा है, दूसरे में 13 दिन लग रहा है. तो मैंने बताया था कि अर्लीस्ट व्हेन यू आर फाइंडिंग अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम यू नीड टू गो फ्रॉम लेफ्ट टू राइट, एंड व्हेन एवर यू आर हैविंग सम ऑप्शन देन यू नीड टू सिलेक्ट विच वैल्यू, यू नीड टू सिलेक्ट द मैक्सिमम वैल्यू फ्रॉम अवेलेबल ऑप्शन, बराबर. यहाँ पे दिखा हुआ है 1 to 1 to 4, उसका जो समेशन है वो 9 आ रहा है, लेकिन 1 3 4 उसका समेशन जो है टाइम का वो 13 आ रहा है. तो उसकी वजह से 4 to 6 में मैक्सिमम 13 है, तो उसका अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम 13 दिन आएगा,
समझ आ रहा है? तो इस तरह से मैक्सिमम वैल्यू हमें चूज करनी है अगर हमारे पास ऑप्शन हो तब, राइट? नाउ आफ्टर दैट लेट अस मूव टू वन मोर एक्टिविटी, विच एक्टिविटी इज देयर, दैट इज आई गेस लास्ट एक्टिविटी, दैट इज 5 to 6. 5 to 6 के बारे में देखते हैं, तो कौन सा है 5 to 6? ये 5 and 6, ये है अपना 5 to 6. तो कैसे पहुंच सकते हैं 5 to 6 के लिए? तो यहाँ पे देखो 1 से 2, 1 से 3 और 3 से 5, उसके बाद 5 to 6 चालू होगा. एक ही ऑप्शन है अपने पास, राइट? तो 1 to 3, 3 to 5, तो उसका ड्यूरेशन कितना है? 9 plus 8, 9 plus 8, that will be 17 days, right? So here earliest starting time will be 17 days. तो इस तरह से हमने सभी एक्टिविटी का अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम फाइंड कर लिया है, राइट? यू कैन सी हियर. नाउ फ्रॉम दिस अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम हाउ कैन यू कैलकुलेट अर्लीस्ट फिनिशिंग टाइम? तो हियर अर्लीस्ट फिनिशिंग टाइम इज इक्वल टू अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम प्लस ड्यूरेशन. ड्यूरेशन मतलब जो टाइम दिया हुआ है वो आपको ऐड करना पड़ेगा. दैट इज द फॉर्मूला, राइट? सो हियर वी हैव गॉट अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम. तो अर्लीस्ट फिनिशिंग टाइम के लिए आप ये टेबल देखो, इतना यहाँ पे जो मैं मार्क कर रहा हूँ ये टेबल, ये आप देख सकते हैं. तो यहाँ पे देखो अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम हमने निकाल लिया. अब फिनिशिंग टाइम कैसे निकालेंगे? तो 6 plus 0, दैट विल बी 6. 9 plus 0, दैट विल बी 9, राइट? 3 plus 6, दैट विल बी 9. 4 plus 9, दैट विल बी 13. 8 plus 9, दैट विल बी 17. 12 plus 6, दैट विल बी 18. 7 plus 13, दैट इज 20. एंड 17 plus 1, दैट इज 18, राइट? तो इस तरह से हमारा हो गया बराबर अर्लीस्ट फिनिशिंग टाइम. सभी एक्टिविटी का हमने फाइंड कर लिया है, राइट? नाउ नेक्स्ट टास्क कौन सा है? तो हमें लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम फाइंड करना है. लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम, तो अभी यहाँ पे देखो लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम फाइंड करने के लिए हमें फर्स्ट ऑफ ऑल लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम जो है वो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? फ्रॉम राइट टू लेफ्ट कैलकुलेट करेंगे, और जब भी हमारे पास ज्यादा ऑप्शन होंगे तो हम मिनिमम वैल्यू को कंसिडर करेंगे. TST से उल्टा है यहाँ पर, राइट? तो यहाँ पे 5 टू 6 की अगर हम बात करें, राइट, तो उसका जो लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम है वो कितना रहेगा यहाँ पे? तो वो अगर हमें कैलकुलेट करना है तो वो हम कैसे कैलकुलेट करेंगे? तो उसके लिए हमें जो भी पॉसिबल पाथ है 1 टू 6 की ओर जाने के, वो सभी पाथ को हमें कंसिडर करना पड़ेगा. समझ में आ रहा है? सभी जो पाथ हमारे पास अवेलेबल है उसको कंसिडर करना पड़ेगा, तो हमें लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम जो है वो मिलेगा 5 to 6 का. उसके लिए कौन कौन से पाथ है वो पहले हम देखते हैं. लेट मी शो यू द डिफरेंट पाथ फॉर दैट. हियर टू कंप्लीट फ्रॉम 1 to 6, एक पाथ जो है वो ये वाला है 1, 2 and 6. तो यहाँ पे जो है टोटल फिनिशिंग टाइम कितना होगा? 6 plus 12, दैट विल बी 18, राइट? दैट इज द फिनिशिंग टाइम. दूसरा पाथ जो है वो कौन सा है? 1, 2, 4, 6. तो यहाँ पे कितना होगा? 6 plus 3 plus 7, दैट विल बी 16. सेकेंड ऑप्शन में, पहले ऑप्शन में 18 आया, सेकेंड ऑप्शन में 16 आया. दूसरा एक जो पाथ है वो है 1 to 3, 3 to 4, 4 to 6, तो 9 plus 4 plus 7, तो उसका जवाब जो है वो आएगा 20. और लास्ट जो है 1 to 3, 3 to 5, 5 to 6, तो 9 plus 8 plus 1, तो उसका जवाब जो आएगा वो आएगा 18. तो यहाँ पे जो फिनिशिंग टाइम जो है वो हमें मैक्सिमम फिनिशिंग टाइम जो है पॉसिबल वो कंसिडर करना पड़ेगा. ये चारों वैल्यू जो है 18, 16, 20 एंड 18, उसमें
कंप्लीट होने में मैक्सिमम टाइम लेना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख सकते हो, हियर यू कैन सी इन दिस टेबल इन अर्लीस्ट फिनिशिंग टाइम यू कैन सी ऑन दिस दिस कॉलम, लेट मी शो यू दैट कॉलम. इन दिस कॉलम अर्लीस्ट फिनिशिंग टाइम यू नीड टू सिलेक्ट द मैक्सिमम वैल्यू. पहले हमने ईएसटी फाइंड किया अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम, उसके बाद अर्लीस्ट फिनिशिंग टाइम जो फाइंड किया उसमें से जो मैक्सिमम वैल्यू है, मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है फिनिशिंग टाइम की, लास्ट जो इवेंट पे हम पहुंचते हैं, ये 2 to 6, 4 to 6 एंड 5 to 6, वो लास्ट इवेंट पे पहुंचने की पॉसिबिलिटीज है. तो ये 6 पे पहुंचने की पॉसिबिलिटीज जो है उसमें ईएफटी जो है वो कौन कौन से आए अपने पास, 18, 20, 18. तो उसमें से जो मैक्सिमम वैल्यू है वो हमें सिलेक्ट करनी है. मैक्सिमम वैल्यू कौन सी है, 20 है यहाँ पे, राइट. सो दैट 20 विल बी सिलेक्टेड फॉर द लास्ट लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम फॉर लास्ट एक्टिविटीज. फिर से समझाता हूँ मैं, हमने पहले अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम फाइंड किया, उसके बाद अर्लीस्ट फिनिशिंग टाइम फाइंड किया, और अर्लीस्ट फिनिशिंग टाइम जो फाइंड किया उसमें जो जो भी एक्टिविटी लास्ट नोड पर मिलती है, यहाँ पे देखो 2 to 6, ये 6 जो है वो लास्ट नोड है, 4 to 6, ये 6 लास्ट नोड है, 5 to 6, ये 6 लास्ट नोड है, तो उसका लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम हमें कौन सा सिलेक्ट करना पड़ेगा. तो ये तीनों के अर्लीस्ट फिनिशिंग टाइम में जो भी मैक्सिमम होगा वो लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम होगा. मैक्सिमम कौन सा है यहाँ पे, 20 है, 20. तो ये तीनों एक्टिविटी का लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम होगा 20. यहाँ पे आप देख सकते हो सेम, राइट. तो उसके हिसाब से हमें लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम फाइंड करना पड़ेगा. अर्लीस्ट टाइम स्टार्टिंग टाइम पे से अर्लीस्ट फिनिशिंग टाइम फाइंड किया, उसमें अर्लीस्ट फिनिशिंग टाइम में जो भी लास्ट एक्टिविटी है जो लास्ट नोड पर मिलती है, 2 to 6, 4 to 6 एंड 5 to 6, उसके टाइम जो है अर्लीस्ट फिनिशिंग टाइम में उसमें मैक्सिमम वैल्यू सिलेक्ट करनी है जो है 20, और ये 20 जो है वो लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम बन जाएंगे वो लास्ट एक्टिविटी के, राइट. तो हियर वी हैव डायरेक्टली रिटर्न 20 20 20, राइट. नाउ आफ्टर दैट टू फाइंड आउट द लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम फॉर रिमेनिंग एक्टिविटीज, बाकी की जो एक्टिविटीज है उसके लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम हमें फाइंड करना है, तो उसके लिए हम क्या करेंगे, तो उसके लिए हमें जो भी ड्यूरेशन है वो सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा. तो यहाँ पे देखो ये तीन तो हमें मिल गए, 20 20 20 मैक्सिमम वैल्यू था. अब ये 3 to 5 एक्टिविटी कहाँ पे है, 3 to 5 3 to 5, ये रहा 3 to 5. तो उसके लिए लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम फाइंड करने के लिए क्या करना पड़ेगा, तो यहाँ पे जो था लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम जो था वो 20 था, राइट. लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम यहाँ पे मैं लिख देता हूँ 20, 6 एक्टिविटी 6 इवेंट के एंड पे. तो उसके लिए 3 to 5, ये 3 to 5 है और ये फिनिशिंग टाइम है. फिनिशिंग मतलब एंड पे जाना है आपको, यहाँ पे फिनिश हो गई है, 5 तक पहुंच गए, उधर तक जाना है. तो 20 यहाँ 6 से 5 तक जाना है रिवर्स डिरेक्शन में, तो उसमें कौन सा ड्यूरेशन आता है, ये 1 आता है, तो उसको सब्ट्रैक्ट करना है, 20 - 1 दैट इज 19. तो यहाँ पे हमारा लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम कितना आएगा, 19, राइट. रिवर्स डिरेक्शन में जाना है राइट से लेफ्ट, और जो भी ड्यूरेशन आता है उसको डिडक्ट करना है, और ये लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम है तो हमें सिर्फ फिनिशिंग नोड तक ही कैलकुलेट करना है, यहाँ 3 तक नहीं आना है, ये 8 डिडक्ट नहीं करना है, सिर्फ ये 1 ही डिडक्ट करना है, राइट. तो ये हमने 1 के लिए किया, उसी तरह से हम बाकी के लिए कर सकते हैं. ये देखो 3 to 4, फॉर 3 to 4 यू विल नीड टू गो फॉर, वेर इज 3 to 4, दिस इज 3 to 4. अब 3 to 4 तो ये फिनिशिंग कहाँ पे हुआ, 4 पे फिनिश हो गई एक्टिविटी. अब हमें लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम फाइंड करना है 3 to 4 के लिए, तो 20 पहले से यहाँ पे है टोटल लेटेस्ट फिनिशिंग टोटल LFT फॉर लास्ट इवेंट, तो यहाँ पे 6 से 4 तक जाने के लिए ये 7 बीच में आता है, तो ये 7 जो है वो डिडक्ट करना है बीच में से, तो 20 - 7 इट विल बी 13. तो यहाँ पे ये 13 आ गया, राइट. लाइक वाइज फॉर 2 to 4, 2 to 4 कहाँ पे है, तो ये 2 to 4 जो है वो मैं दिखाता हूं आपको, 2 to 4 ये रहा, ये 2 to 4 ये यहाँ पे है, राइट. तो 2 to 4 पे जाने के लिए अगेन वी नीड टू डिडक्ट 7 ओनली, राइट. ये क्योंकि ये 4 कॉमन है, तो ये 7 जो है वो डिडक्ट करना पड़ेगा, ये 4 जो है वो एंडिंग लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम के लिए. तो 6 से 4 तक जाने के लिए रिवर्स डिरेक्शन में 7 को डिडक्ट करना पड़ेगा 20 में से, तो अगेन 13 आएगा. उसके बाद कौन सी एक्टिविटी है, 1 to 3 एक्टिविटी. तो 1 to 3 एक्टिविटी कहाँ पे है, 1 to 3, दिस इज 1 to 3, दैट इज 1 to
थ्री, राइट। तो उसके लिए हमारे पास कितने ऑप्शन है, एक ऑप्शन है वन टू थ्री के लिए, ये रहा एक ऑप्शन, ये है ये पाथ है, और दूसरा ये ऑप्शन है। तो पहला जो ऑप्शन है उसमें कितना आएगा, 20 माइनस दिस 7 माइनस 4, 20 माइनस 7 माइनस 4, दैट विल बी हाउ मच, दैट विल बी 9, राइट। एंड दूसरा जो ऑप्शन है ये वाला, उसमें कितना आएगा, 20, ये टोटल टाइम 20 माइनस 7 माइनस 8, तो उसका जो आंसर है वो कितना आएगा, 20 माइनस 7 माइनस, जस्ट वेट अ मिनट, दूसरा जो ऑप्शन है ये रहा, सॉरी ये रहा, तो 20 माइनस ये 1 है, 1 माइनस 8, तो उसका आंसर कितना आएगा, दैट विल बी 11, राइट। तो ये एक साइड हमारे पास 11 की चॉइस है, दूसरी साइड 9 का चॉइस है। तो मैंने बोला था कि LFT कैलकुलेट करते समय राइट टू लेफ्ट जाना है, और ऑप्शन हो तो मिनिमम टाइम सिलेक्ट करना है। तो यहाँ पे मिनिमम 11 और 9 से मिनिमम 9 है, तो 1 टू 3 के लिए मिनिमम टाइम LFT 9 रहेगा, राइट। ये दो ऑप्शन है, एक ये और ये एक नीचे से, राइट। आफ्टर दैट लास्ट एक्टिविटी, और दैट इज 1 टू 2। अब 1 टू 2 के लिए भी क्या ऑप्शन है हमारे पास वो देख लेते हैं, 1 टू 2 के लिए। तो 1 टू 2 के लिए ये वाला ऑप्शन है, ये एक ही ऑप्शन है 1 टू 2 के लिए, ये 1 है और ये 2। तो रिवर्स में जाना है, टोटल 20 है, उसमें से ये कितना डिडक्ट करना पड़ेगा, ये 12, 20 माइनस 12 अपने पास रह जाएंगे 8। तो 1 टू 2 के लिए लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम कितना है, 8। तो इस तरह से हम फिनिशिंग टाइम फाइंड कर सकते हैं LFT, राइट। एक ही चीज आपको ध्यान में रखनी है कि जो लास्ट एंडिंग नोड पे जो भी एक्टिविटी होती है, 2 टू 6 4 टू 6 5 टू 6 यहाँ पे है, उसमें जो LFT जो है वो अर्लीस्ट फिनिशिंग टाइम में से जो मैक्सिमम टाइम रहेगा उसको कंसिडर करना पड़ेगा, जो यहाँ पे 20 था, राइट। अब LFT हमें मिल गया है, तो LFT में से LST कैसे फाइंड करेंगे, टू फाइंड द LST वी नीड टू डिडक्ट द ड्यूरेशन, ये रहा ड्यूरेशन वाला कॉलम और ये रहा LFT वाला कॉलम। तो LFT माइनस ड्यूरेशन, 8 माइनस 6 कितना आएगा, 2, 9 माइनस 9 कितना आएगा, 0, 13 माइनस 3 कितना आएगा, 10, 13 माइनस 4 दैट विल बी 9, 19 माइनस 8 दैट इज 11, राइट। सो आई एम राइटिंग द फॉर्मूला, लेटेस्ट स्टार्टिंग टाइम इज इक्वल टू लेटेस्ट फिनिशिंग टाइम माइनस ड्यूरेशन, राइट। उस तरह से हम कैलकुलेट कर सकते हैं और ये LST मिल जाएगा। अभी हमें क्या करना है, लास्ट स्टेप इज वी नीड टू फाइंड आउट द टोटल फ्लोट। टोटल फ्लोट कैलकुलेट करने के लिए कोई भी फिनिशिंग टाइम या कोई भी स्टार्टिंग टाइम का डिफरेंस लेना होगा। फॉर एग्जाम्पल हम स्टार्टिंग टाइम का डिफरेंस ले लेते हैं, ये अर्लीस्ट स्टार्टिंग टाइम और लेटेस्ट स्टार्टिंग टाइम, तो दोनों का डिफरेंस लेना है, मैक्सिमम वैल्यू में से मिनिमम वैल्यू डिडक्ट करनी है। तो 2 माइनस 0 दैट विल बी 2, 0 माइनस 0 दैट विल बी 0, 10 माइनस 6 दैट विल बी 4, 9 माइनस 9 दैट विल बी 0, 11 माइनस 9 दैट विल बी 2, 8 माइनस 6 दैट विल बी 2, 13 माइनस 13 दैट विल बी 0, एंड 19 माइनस 17 दैट विल बी 2। यहाँ पे स्टार्टिंग टाइम का डिफरेंस या फिर ये फिनिशिंग टाइम का डिफरेंस लोगे तो भी सेम ही आएगा। ये देखो 8 माइनस 6 2, 9 माइनस 9 0, 13 माइनस 9 13 माइनस 9 दैट इज 4, 13 माइनस 13 दैट इज 0, 19 माइनस 17 दैट इज 2। तो यहाँ पे कहने का मतलब कोई भी फिनिशिंग टाइम या फिर कोई भी स्टार्टिंग टाइम का डिफरेंस लोगे तो सेम टोटल फ्लोट का आंसर आएगा। अब हमें क्या करना है, ऐसी एक्टिविटी को आइडेंटिफाई करना है कि जो भी एक्टिविटी में टोटल फ्लोट की वैल्यू 0 रहेगी। 0 वाली कौन कौन सी एक्टिविटी है, तो ये वाली है, एक ये है और एक ये है। तो वो एक्टिविटी कौन कौन सी है, तो हम टेबल में देखेंगे 1 टू 3 है एक, दूसरी एक्टिविटी जो है वो 3 टू 4 है, और एक जो एक्टिविटी है वो है 4 टू 6। तो 1 टू 3, 3 टू 4 और 4 टू 6 ऐसी एक्टिविटी है जहाँ पे टोटल फ्लोट की वैल्यू 0 है। तो यहाँ पे 0 फ्लोट एक्टिविटीज जो है वो है 1 टू 3, 3 टू 4 और 4 टू 6, और जो क्रिटिकल पाथ है वो ये एक्टिविटीज से बनेगा, जो कौन सा रहेगा, 1 2 3 4 6, राइट। सो दिस क्रिटिकल पाथ विल बी लाइक दिस,
1, 3, 4, 6 दैट विल बी योर आंसर. 1, 3, 4, 6 जो है वो सिक्वेंस में हम करेंगे तो हमें क्रिटिकल पाथ मिलेगा. और टोटल जो टाइम है वो कितना आया, 20 days. टोटल टाइम इज फॉर और ड्यूरेशन फॉर द प्रोजेक्ट विल 20 days. 20 दिन में हम ये प्रोजेक्ट कंप्लीट कर सकेंगे और क्रिटिकल पाथ होगा 1, 3, 4, 6 राइट. सो इस तरह से हम अपना जो न्यूमेरिकल है, वी कैन सॉल्व अवर न्यूमेरिकल राइट.